एक कुत्ता हर रात एक बंद दुकान के बाहर जाकर बैठ जाता था। लोग सोचते शायद खाना ढूंढता होगा। एक दिन एक आदमी ने छुपकर देखा। दुकान के सामने एक पुरानी फोटो रखी थी जिसमें वही कुत्ता और उसका मालिक साथ थे। पता चला उसका मालिक अब इस दुनिया में नहीं था, लेकिन कुत्ता आज भी हर रात वहीं आता है और उसी फोटो के पास चुपचाप लेट जाता है। अगर आपको दोस्ती पर भरोसा है तो अभी सब्सक्राइब जरूर करें।